कान्हा ने मेरे कान्हा का मैंने छोटे पांच बचा दिया। दूर होके बोलो, अब बोलो। मैंने खा लिया और मैंने आता था छोला था वो भाई मैंने खा लिया और मैं भागी गई और मैं तो खाना खाने भागी और भाई के दादा और मैंने वो भाई के लिए बचा लिया। क्या बचाया भाई के लिए आपने? परांठा। कौन सा परांठा? भाई ने खाया था ना तो बाजा बन वो पाला पचाया। तुम्हारा पेट भर गया? तुम्हारा भर गया पेट?